وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد ما خلق والحمد لله ملء ما خلق والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض والحمد لله عدد ما أحصى كتابه والحمد لله ملء ما أحصى كتابه والحمد لله عدد كل شيء والحمد لله ملء كل شيء سبحان الله عدد ما خلق وسبحان الله ملء ما خلق وسبحان الله عدد ما في السماوات وما في الأرض وسبحان الله عدد ما أحصى كتابه وسبحان الله ملء ما أحصى كتابه وسبحان الله عدد كل شيء وسبحان الله ملء كل شيء ديني بھائیو اسلامی ماں اور بہنوں اللہ آپ سب کو خوش رکھے سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اسلامی طریقے سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارا موضوع سخن ہے حدیث جبریل کی شرح اور اس کے منتخب علمی اور عقدی فوائد اور مسائل امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ہم کتاب الایمان کی شرح کا درس جاری ہے کتاب الایمان میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے حدیث جبریل پر بڑی مشہور حدیث ہے باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له ثم قال جاء جبريل عليه السلام يعلمكم دينكم فجعل ذلك كله دينا وما بين النبي صلى الله عليه وسلم لعبد عبد القيس من الإيمان وقوله تعالى ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين دینی بھائیو اسلامی ماں اور بہنوں گزشتہ درس میں ہم نے حدیث جبریل کو آپ کے سامنے صحیح بخاری کی روایت صحیح مسلم کی روایت اور مسند بزار کی روایت موجم طبرانی کی روایت مختلف حادث میں اس کی جو روایت آئی ہے وہ سب ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس کا ترجمہ بھی بتایا تھا آج کے درس میں ہم کوشش کرتے ہیں وقت کو بچانے کے لیے جو حدیث ہم نے آپ کے سامنے پڑھی تھی اس کے منتخب فوائد آپ کے سامنے پیش کرنے کی آج ہمیں سعادت حاصل ہو رہی ہے یہ حدیث اور اس کی اہمیت کے تعلق سے بھی ہماری گفتگو ہو چکی ہے اس کے سبب ورود کے تعلق سے بھی ہم نے گفتگو کی ہے اور اس حدیث کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ یہ صحابہ کرام میں سے 8 جلیل القدر صحابہ کرام سے حدیث مروی ہے اور کتب سِتّہ کے علاوہ بہت سے حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے اس حدیث میں جو صحیح بخاری کی روایت ہے اس میں حضرت جبریل علیہ السلام
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस्सा मुख्तसर ये है कि जिन्होंने गुज़श्ता दर्स को सुना नहीं है वो सुनेंगे तो आज के दर्स को समझने के लिए उनको आसानी होगी। हमारी गुजारिश है कि वो वीडियो नंबर 12 जरूर सुने ताकि उनको आज के दर्स को समझने में आसानी हो। सही बुखारी की रिवायत के अल्फाज हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के दरमियान तशरीफ फरमाते, इंसानी शक्ल में बड़े खूबसूरत हिंदाम में हसीन जमील चक्र सूरत में बेहतरीन लिबास जेब तन किए हुए बड़े उमदा खुशबू लगाए हुए सर के बाल संवारे हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए थे। उन्होंने आकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब की कि मैं क्या आपके करीब आ सकता हूँ, और कई मरतबा पूछा क्योंकि मजलिस लगी हुई थी तो सहाबा किराम वहाँ बैठे हुए थे और लोगों को भुलाते हुए आगे बढ़ना मजलिस के आदाब के खिलाफ था। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत में हजरत जिब्रील के सलाम करने का कोई तस्करा नहीं और सुनन अबू दाऊद में अलबत्ता ये बात जरूर मौजूद है कि वो आए आके उन्होंने कहा अस्सलामु अलैका या मुहम्मद। और देहाती लोगों की तरह मजलिस को खलाते हुए आपकी इजाजत लेते हुए कई बार इजाजत मांगी, आपने कहा कि खुदनो करीब होते जाओ क्या मैं करीब हो सकता हूँ, तो इजाजत दी तो आए और आकर भी इस अंदाज में बैठे जैसे तशहुद में कोई नमाज में बैठता है, नमाज में तशहुद में बैठता है। और तशहुद में आदमी जब बैठता है तो अपने हाथ अपने रानों पर रखता है, इसके बजाय सुनन नसाई में सराहत के साथ रिवायत मौजूद है सही बुखारी और सही मुस्लिम में जो अल्फाज हैं वो मुबहम हैं, उनसे सराहत नहीं पता चलती कि उन्होंने अपने हाथ अपने कानों पर रखे थे। असल रुबते ही गिला रुबते दमीरे हैं, ये दमीर हजरत जिब्रील की तरफ भी लौट सकती है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी लौट सकती है। इसीलिए सही मुस्लिम के इशारे इमाम नवावी रहमतुल्लाह अलैह का इस जुमले की शरह करते हुए कहते हैं कि जिब्रील अमीन ने अपने दोनों हाथ अपने रानों पर रखा, जबकि सुनन नसाई की रिवायत में है कि फअस्नद रुबतैही इला रुबतै अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने दोनों हाथ फअस्नद फवदअ कफ्फैही अला फखिदै अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपने दोनों हाथ की हथेलियां अपने कान पर रखने की बजाय नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताकि उनको मजलिस में बैठे हुए लोगों को एहसास भी ना हो शोर भी ना हो और वो ये समझें कि कोई बद्दू आदमी है देहात से आया हुआ है मजलिस के आदाब से नाशना है और तहजीब व तमद्दुन से दूर है। और तो इस तरह से कभी सहाबा किराम आपके करीब होकर अपने घुटने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से मिलाकर नहीं बैठते थे, बड़े दूर बैठते थे, बहुत अदब से बैठते थे। तो कभी किसी सहाबी के बारे में नहीं आता कि उन्होंने अपने हाथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रानों पर भी रखा हो। तो जिब्रील अमीन इस अंदाज से बैठे कि किसी को एहसास भी ना हो। मैंने पिछले 10 में आपको बताया था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहते हैं मुसनद बज्जार की रिवायत में और मुसनद मौजम तबरानी की रिवायत में कुल्लमा जाअनी पहचाना करता था, लेकिन इस मरतबा मैं उनको मजलिस खत्म होके जाने तक भी पहचाना नहीं कि जिब्रील अमीन। तो ये अल्लाह का यही मशीयत थी, अल्लाह का यही हुक्म था। 10 के बाद सवाल का रखें पर सही बुखारी की रिवायत में आते ही उन्होंने अल्लाह के नबी बैठे हुए थे। और अबू दाऊद की रिवायत में है कि पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के दरमियान बैठते थे तो बाहर से आने वाले शख्स को पता नहीं चलता था कि इसमें नबी कौन है सहाबी कौन है।
सहाबा कौन? तो सहाबा कहाँ निकले आपके लिए हम थोड़ा सा कोई चबूतरा नवा ऊंची जगह मट्टी से तो सहाबा किराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करने के लिए बैठकर कुछ कहने के लिए बना दिया। नमाज के बाद जब कुछ कहना होता था पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नसीहत करनी होती थी तो जरा सा ऊंची जगह पे आप बैठा करते थे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी ऊंची जगह पे बैठे हुए थे, जमीन से थोड़े सा वो ऊंचा किया हुआ था ताकि आप आराम से बैठ के मुखातब हो सके। आते ही उन्होंने कहा कि मल ईमान, ईमान अरबी जुबान में माँ के जरिए जब सवाल किया जाता है माँ इस्मुक या वस्मुक, तो वो हकीकत उस चीज की हकीकत क्या है, ईमान की हकीकत क्या है, सवाल जिब्रील अमीन ने किया था ईमान की हकीकत से मुताबिक। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की, मैंने आपको इससे पहले के कई दुरुस में बार बार इसका जिक्र किया है कि ईमान के हकीकत के कई पहलू हैं, एक उसका लघवी पहलू है लघवी हकीकत है, दूसरी उसकी शरई हकीकत है, एक उसका पहलू फिक्री भी है ईमान का, फिक्री और नजरियाती पहलू भी है, और एक आखिरी पहलू अमली और अखलाकी पहलू भी है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने सही बुखारी में ईमान का जो अमली और अखलाकी पहलू है उसको खूब उजागर किया, खूब वजाहत किया है कई मिसालों से, कई अहादीस से इस बात की वजाहत की है। इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने उनकी बड़ी मारूफ और मशहूर किताब है किताब अल ईमान, इस नाम से बहुत से उलमा ने बड़ी किताबें लिखी हैं, लेकिन इमाम इब्ने तैमिया की किताब बड़ी मारूफ और मशहूर हुई। उसमें ईमान का जो नजरियाती पहलू है फिक्री पहलू है इस पर बड़ी खूब रोशनी डाली है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अमीन के सवाल के जवाब में चंद ऐसी चीजों की तस्दीक के मुताबिक जिनका ताल्लुक गैबी उमूर से है और जिनको उसूल ईमान कहा जाता है या अरकान ईमान कहा जाता है उनकी निशानदेही आपने की। तो सही बुखारी की जो रिवायत हदीस जिब्रील के नाम से, मैंने आपको बताया था गुज़श्ता दर्स में कि इमाम बुखारी ने दो मकामात में हदीस जिब्रील को जिक्र किया, एक किताब तफ़सीर में, किताब ईमान में। सही बुखारी की जो रिवायत किताब ईमान में है उसमें इस्लाम के पांच अरकान बयान किए गए हैं और ईमान के भी पूरे अरकान नहीं बयान किए गए, तकदीर पर ईमान के ताल्लुक से उसमें जिक्र नहीं है, और इस्लाम के अरकान में भी सही बुखारी की रिवायत में हज का तस्करा नहीं है, लेकिन सही मुस्लिम की रिवायत में, मैंने इसीलिए सही बुखारी की रिवायत के साथ सही मुस्लिम की रिवायत भी गुज़श्ता दर्स में आपको तफ़सील से पढ़ के सुनाया था, तो सही मुस्लिम की रिवायत कामिल तरीन रिवायत है, और सही मुस्लिम में ये इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह की इंतहाई बड़ी उमदा और प्यारी खूबी है कि सारी हदीस जिब्रील की तमाम रिवायतों को, उसकी तमाम सनदों को, तमाम तुरुक को किताब ईमान में, उन्होंने किताब ईमान का आगाज और इफ्तिताही किया है हदीस जिब्रील से, और हदीस जिब्रील के बाद उसके सारे तुरुक मुख्तसर मुतव्वल सारे तुरुक उन्होंने जिक्र किए हैं, और उसमें ईमान के छः अरकान बयान किए गए, इस्लाम के पाँच अरकान बयान किए गए। तो वह कैब सही मुस्लिम की रिवायत में अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही आसमानी किताबों पर ईमान, फिर रसूलों पर ईमान, आखिरत पर ईमान, तकदीर पर ईमान का जिक्र मौजूद है। صاحب هدايه القارئ شيخ سيد البخاري فضيلة الشيخ ابو محمد الدستار الحماد حفظه الله ان کی ایمانیات کے تعلق سے بڑی عمدہ کتاب ہے میں میرے پاس موجود ہے اگر اللہ نے مجھے توفیق دی تو اگلے درس میں آپ کو اس کتاب کا غلاف دکھاؤں گا
जहाँ कहीं से भी वो किताब के लिए उसको खरीद कर अपने पास रखना चाहिए, उसका मुताला करना चाहिए। मसला ईमान कुफर पे बड़ी लाजवाब और बेहतरीन किताब है और उस किताब को हमने यहाँ दादा सेंटर है सलाम के तलबा को उसके कई टॉपिक हमने पढ़ाए और बहुत शानदार किताब, उसमें बड़ी तफसील से ईमान के अरकान, इस्लाम के अरकान और ईमान से मुतालिक और कुफर से मुतालिक बड़ी खूबसूरत बहसें मौजूद हैं। इस्लाम के अरकान शहादतें का इकरार या शहादतें की अदायगी जिसमें तौहीद और रिसालत की गवाही देनी होती है, फिर नमाज को कायम करना होता है, जकात को देना, जकात की अदायगी होती है, रमजान के रोजे और हज बैतुल्लाह। तो सही बुखारी की रिवायत में मैंने आपको बताया कि हज का जिक्र नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि उस वक्त तक हज फर्ज नहीं हुआ। गुज़श्ता दस में मैंने आपको ये भी बताया था रिवायतों का हवाला देते हुए बहुत सी रिवायतों का कि ये जिब्रील अमीन की हाजिरी सहाबा किराम की मौजूदगी में जो हुई थी सवाल जवाब की नशिस्त, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की आखिरी उम्र का वाकया है। आखिरी उम्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजतुल विदा के बाद का वाकया है। तो उस वक्त तो हज फर्ज हो चुका था, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज के फरीज़े से आप सब दोष हो चुके थे, तो ये कहना दुरुस्त नहीं है कि उस वक्त तक हज फर्ज नहीं हुआ था, बल्कि जिब्रील अमीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी अय्याम में आपकी खिदमत में हाजिर हुए थे। और सबब वुरूद में मैंने आपको बताया था मुसरत इसहाक बिन राहवे और सही मुस्लिम की रिवायत का तज़किरा करते हुए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से कहा कि कुछ पूछो सलूनी, सही मुस्लिम की रिवायत के अल्फाज यही हैं और मुसरत इसहाक बिन राहवे के रिवायत के भी अल्फाज यही हैं, सलूनी फहाबो। सहाबा किराम आपकी हैबत और अजमत के वजह से सवाल नहीं किए, तो अल्लाह ने जिब्रील अमीन को भेजा इंसानी शक्ल में उम्दा लिबास ज़ेब तन किए हुए आए। फिर इस्लाम के छह अरकान और ईमान के इस्लाम के पांच अरकान अफवन और ईमान के छह अरकान का तस्करा इस हदीस में मौजूद है। फिर उसके अलावा एक तीसरा सवाल उन्होंने ये किया था कि एहसान किसको कहते हैं। एहसान के माने हैं अमल में निखार पैदा करना, खूबसूरती पैदा करना। अमल में निखार और खूबसूरती आती है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाने से, इत्तबाए सुन्नत से। तरीका किसका होना चाहिए अमल में? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना चाहिए। और तरीके से पहले उस अमल को अल्लाह की रजामंदी के लिए करने का जज्बा होना चाहिए, इखलास नीयत, जाहिर और बातिन में वो अमल दुरुस्त हो। और अमल के कुछ जाहिरी आदाब और शराइत होते हैं, दिखावा ना हो, खुद पसंदी ना हो और खुद राई है, खुद नुमाई ना हो, खुद परस्ती ना हो उस अमल के जरिए से। तो उन तमाम जाहिरी आदाब और शराइत के साथ अमल को अंजाम दिया जाए और अल्लाह को राजी करने के जज्बे से उस अमल को अंजाम दिया जाए, इखलास के साथ वो अमल अंजाम दिया जाए और तरीका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हो, इत्तबाए सुन्नत के साथ वो अमल की रोशनी में अमल अंजाम दिया जाए। तो नीयत में इखलास हो, खुशो और खुदो शामिल हो, तो वो अमल इखलास पर मबनी होता है, तो उसी को एहसान कहते हैं। एहसान के दो दर्जे हैं या दो रुकन कह लीजिए, इस्लाम के पांच अरकान हैं, ईमान के छह अरकान हैं, तो एहसान के दो रुकन हैं। बहुत लोगों ने उसको एक ही रुकन भी शुमार किया है। एक होता है मुशाहदा, ये इखलास का आला दर्जा है। इसका मतलब यह होता है कि अल्लाह ताला की इबादत इस तरीके से अदा की जाए गोया वो बंदा बंदे मोमिन अल्लाह ताला बारी ताला को निगाह अपने निगाहों के सामने देख रहा हो, यानी कल्ब और नजर और तमाम तर तवज्जो उस तरफ लग जाए। दूसरा दर्जा होता है मुराकबे का, उसे इसी को भी चालू करें थोड़ी देर के लिए।
मुराकबा इबादत गुजार इबादत करते वक्त ये ख्याल करे कि मैं अल्लाह को नहीं देख सकता तो क्या होगा, अल्लाह ताला तो मुझे हर आन हर लम्हा देख रहा है। जिस साबित को का ये दर्जा हासिल हो जाता है वो भी पूरे इखलास के साथ अपना काम करता है। तो मुशाहदा और मुराकबा ये दो दर्जात हैं एहसान के। इन अल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउ फिल अर्ज़ि वला फिस समा, सूरह आले इमरान में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह पर कोई चीज छुपती नहीं है, ढकती नहीं, ढकी रहती है, ढकी नहीं रहती है, ना जमीन में ना आसमान में। يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، वो आंखों की खयानत को भी जानता है और दिलों में छुपी बातों के राज भी वो जानता है। तो मेरे कैफ साथियों, इन आयतों से पता चलता है कि अल्लाह ताला को हमारी हर चीज का इल्म है। तो जब हम अल्लाह ताला अलीम है, खबीर है, समी है, बसीर है और तो उसके कामिल और शामिल इल्म में हमारी तमाम दिल के इरादे, नीयतें उसके इल्म मुहित में मौजूद हैं, उससे कोई भी चीज़ मखफी न है न रह सकती है। तो मुझे और आपको चाहिए कि अल्लाह की सिफत इल्म बसर, सिफत समा को हर वक्त सामने रखते हुए अल्लाह की नाफरमानी से बचें। अल्लाह की ये सिफत जिस हद तक हमारे सामने रहेंगी उसी कदर हम अल्लाह की नाफरमानियों से दूर भी रहेंगे। एहसान का ये बड़ा ऊंचा मकाम है। ईमान के तीन मर्तबे हैं, इस्लाम, फिर ईमान, फिर एहसान। तो ईमान का सबसे ऊंचा मकाम एहसान है। कुछ गाली सूफिया ने अपने मजाक के मुताबिक इस मकाम पर एक अजीब तावील की है। फइन लम तकुन तराह में काना जो है काना यकूनु अफारे नाकिसा ग्रामर, अरबी ग्रामर के एतबार से, लेकिन उन्होंने कहा कि काना नाकिसा नहीं तामा है। उसके माने है कि अगर तुम अपनी हस्ती को फना कर लो और तुम लम तकुन बन जाओ तो अल्लाह को देख सकते हो। तो सूफिया कि यहाँ रियाजत और इबादत इतनी करो इतनी करो कि एक मरहला ऐसा आ जाए कि तुम अपने आप को अल्लाह के जहाँ में फना कर लो। ये तावील अकल और नकल दोनों के लिहाज से बातिल है और अरबी कवायद के लिहाज से भी नाबालिग होने की अलामत है, क्योंकि इस सूरत में तराहू का जो लाम है लाम अलिफ जवाब शर्त होने की वजह से वो हजफ होना चाहिए, लेकिन यहाँ हजफ नहीं हुआ। तो मालूम हुआ कि हदीस के जितने तरीके जितने सहदे के साथ हदीस आई है सब में अलिफ मौजूद है। तो फिर मरने से पहले कोई भी इंसान अल्लाह ताला को देख नहीं सकता। सूफिया का जो दावा है कि हम इस दुनिया में ही अल्लाह ताला को देख सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि हम और इस काबिल बन जाए कि अपने आप को अल्लाह की जात में फना कर दें। तो फना मौत से आदमी क्या जिसमें फना होता है और मौत के बाद ही इंसान को अल्लाह का दीदार नसीब होता है। उससे पहले दुनिया में जरीर और कदर नबी हजरत मूसा अलैहि सलाम ने तमन्ना की तो अल्लाह ताला ने उनकी तमन्ना पूरी नहीं की। मेरे और आपके जरीर और कदर और सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन खातमुन नबीयीन आपने अल्लाह को मेराज के मौके पर भी जब आपसे पूछा गया हल काय तरबक ऐ अल्लाह के नबी, क्या आपने अल्लाह अपने रब को देखा, तो आपने कहा नूरुन अन्ना अरा, वहां तो नूर ही नूर था, मैं अल्लाह को कैसे देख सकता हूँ। अल्लाह ताला को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही अहले सुन्नत वल जमात का अहले सुन्नत वल हदीस का सही अकीदा है कि मरने से पहले सही मुस्लिम की रिवायत मौजूद है जिसमें ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अन उमर इब्न थाबित अल अंसारी अन बादी अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफान आज तअल्लमु انه لا يرى احد منكم ربه عز وجل حتى يموت। ये रिवायत सही मुस्लिम में भी है और दूसरी हदीस की किताबों में भी मौजूद है।
कि मौत से पहले कोई भी शख्स अपने रब को देख नहीं सकता, लेकिन यारा हरगिज नहीं देख सकेगा कोई भी शख्स। अहद मिनकुम रब्बहु अज़्ज़ा वजल हत्ता यौम। मालूम यह हुआ कि दीदार जो होगा अहले ईमान को कहाँ होगा? जन्नत में होगा, मैदाने महशर में होगा। इस हदीस में कयामत के चौथा सवाल कयामत के बारे में किया था हजरत जिब्रील अमीन ने। फिर पांचवा सवाल, पांच सवाल किए थे मुख्तलिफ रिवायतों को जमा करने के बाद पांच सवाल हमारे सामने आते हैं कयामत के बारे में। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जिस तरीके से जिब्रील को उसका इल्म नहीं दिया गया, मुझे भी उसका इल्म नहीं दिया गया। बल मस्कूर अनहा बिअअलम मिन अस्सैल, तुम मुझसे पूछ रहे हो तो मुझे जैसे इल्म नहीं है तुमको भी उसका इल्म नहीं है, तो मुझे भी उसका इल्म नहीं दिया गया। लेकिन फौरन उन्होंने कहा कि फिर मैं आना शराती है, मुझे कयामत के बारे में नहीं बता सकते, कोई मसला नहीं है, कयामत की निशानियां तो बता दीजिए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद निशानियां बताए, उसमें से एक निशानी ये बताया आपने कि कनीज अपने मालिकन को जनेगी, अंतरिज अमत रब्बतः, और एक रिवायत में अंतरिज अमत रब्बा, अपने मालिक को जनेगी। तो इस जुमले के कई मतलब बयान किए गए हैं। एक मतलब ये बयान किया गया है कि कयामत के करीब वालिदैन की नाफरमानी आम हो जाए, औलाद चाहे वो बेटा हो या बेटी, औलाद वालिदैन को जलील और खार करके रख देंगे, उनसे इस तरह काम लेंगे जैसे कोई आदमी नौकर से काम लेता है। बेटी जो माँ से बहुत मोहब्बत करती है वो भी नाफरमानी पर उतर आएगी। आज बखूबी इस्लामी माशरे में हम इसका मुशाहदा कर सकते हैं। थोड़ी देर के लिए माँ बाप अपने बालिग मुराहिद नौजवान बच्चों के हाथ से मोबाइल छीन के देख लें, फिर घर में जो कयामत खड़ी हो जाती है तो उसको कहने के लिए अल्फाज नहीं मिलते। एक मतलब उसका भी बयान किया गया है, अंतरी जन्नत और रब्बत है या रब्बहा, बांदियों के बच्चे बस सदा इक्तदार आ जाएंगे, जिनके आदात और अखलाक और जिनके अतवा फिक्री तौर पर खराब होते हैं, इक्तदार पर ऐसे लोग काबिज हो जाएंगे जो उसके अहल नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है, सियासी मुदब्बिर नहीं है वो, लेकिन झूठ फरेब और माल दौलत के बुनियाद पर ताकत और कुव्वत के जरिए से वो हुकूमतों पर कब्जा कर लेंगे। नालायक सख्त मिजाज और अदल इंसाफ के तकाजों से नाशना लोग हुकूमतों पर कब्जा कर लेंगे, फुतूहात ज्यादा हो जाएंगी, तो जिसके नतीजे में लड़ोंगियां ज्यादा होंगी। एक और मतलब ये बयान किया गया है कि फुतूहात ज्यादा हो जाएंगे तो लड़ोंगियां ज्यादा आएंगे और वो उम्मे उलद बनेंगी। लड़ोंगी से ऐसे ही हमबिस्तरी करना जायज है जैसे बीवी से आदमी करता है, उसके नतीजे में जो औलाद होती है तो उस लड़ोंगी को उम्मे उलद कहा जाता है, उसको बेचा नहीं जा सकता बच्चे होने के बाद। तो उन्हें वलद बनना कोई अपने आका को जन्म देना, तो इस तफसीर पर ये जो अलामत है बिल्कुल इब्तिदाई जमाने में, हजरत उमर के जमाने में फुतूहात की कसरत हुई तो उस जमाने में लड़कियों की भी कसरत हो गई थी। उसका एक मतलब ये भी बयान किया गया है कि कयामत के करीब जहालत आम हो जाएगी, इसकी बिना पर हर तरफ बेअमली बेराहवी का दौरा होगा, मामला इस हद तक आम हो जाएगा कि उम्मे वलद जिसकी फरख नाजायज है खुले आम फरक होगी, और वो फरक होते होते ऐसे आका के पास पहुंच जाएगी जिसको उसने जन्म दिया होगा और लाशोरी तौर पर उसका मालिक बन जाएगा। ये फवायद इस जुमले के फतवुल बारी में मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। हदीस में कयामत की कुछ अलामतें बताई गई हैं कि जब सियाफ आम ऊंटों के चरवाहे है बुलंद वाला खड़कपोश इमारतों पर फखर करने लगेंगे, या जुल्म जबरदस्ती में दूसरों की जमीनों पर जायदादों पर कब्जे करके इमारतें बनाने लगेंगे,
ये उस वक्त समझ लो कि क़यामत करीब है और आने ही वाली। ऊंटों के चरवाहे कहने की वजह है कि ऊंटों के पास रहने से इंसान में संगीरी मिजाज के अंदर दुरुस्ती की सख्ती आती है, बदमिजाजी पैदा होती है ऊंटों के चरवाहों के, क्योंकि वो सहारा नशीन होते हैं और सहाराए जानवर का मिजाज भी बड़ा सख्त होता है, तो वो सख्त होंगे, कीना परवर होंगे, तहजीब तमद्दुन से नाशना होंगे, बाहर रवादारी से उन्हें कोई सरोकार नहीं होगा। ऐसे लोग जब इमारतों पर फख्र करेंगे या शहरों की इमारतों पर दस्त दराजी करके उन्हें मिसमार करके नई इमारतें खड़े कर लेंगे, समझ लो कि दुनिया की मिसाल उलट दी जाने वाली। सही बुखारी के एक रिवायत में है कि क़यामत के करीब हुकूमती मामला गैर मुहद्दब गंवार और नालायक लोगों के सुपुर्द हो जाएंगे, यानी जो लोग तहजीब से नाश ना होंगे, गंवार होंगे, जाहिल होंगे, हुकूमत करने के काबिल नहीं होंगे, न उनके पास सियासी बसीरत होगी, न सियासी तजुर्बा होगा और वो हुकूमत पर कब्जा कर लेंगे और जुल्म हर तरफ दौड़ा होगा और इंसाफ अदल इंसाफ के तकाजों को पूरा नहीं करेंगे। एक दूसरी बात ये भी है कि जब अनान इक्तदार नालायक रजीम किस्म के लोग संभाल लेंगे, जिसमें जिनके अंदर न इल्मी काबिलियत होगी, न अमली काबिलियत होगी, न अखलाकी और सियासी शुरू होगा, न बसीरत होगी, तो क़यामत के आने में देर नहीं लगेगी, बहुत जल्द आएगी। ये भी सही बुखारी में किताबुल इल्म में मौजूद है। तो इस अलामत का बखूबी मुशाहदा किया जा सकता है, आज के इक्तदार किस किस्म के लोग सारी दुनिया में संभाले हुए हैं। इल्ला मन रहम रब्बुक। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी की हदीस जिब्रील को दो मकामात में लाया इमाम बुखारी ने, और किताब तफसीर में सूरह लुक्मान के आयत नंबर 34 की तफसीर के मौके पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने वहाँ जो आयत है, इन्ना अल्लाह अंदहु इल्मुस साआति व युनज़िलु गैथा व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरि नफ्सुन बि अय्यि अर्दिन बारिश आना, रहमे मादर में क्या है, कल क्या होगा, कब और कहाँ किसकी मौत आएगी, कल क्या आदमी कमाएगा, इनको मफातिहुल गैब कहा गया। इनमें गैब तो दरकिनार, इनकी कुंजियाँ में किसी को मालूम नहीं, इनके जरिए से उलूम तक पहुँचा जा सकता है। तो इससे मालूम हुआ कि लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक इल्म गैब का जो दावा करते हैं वो किस कदर गुमराही और जलालत के अंदर हैं। अलबत्ता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला किसी चीज़ की खबर दे दें तो ये नबूवत का मंसब है, नबी का मंसब होता है, और उसे गैब का इल्म जानना नहीं कहा जाता। अल्लाह ताला ने आपको बता दिया, वो गैब कहा, किसी कोई चीज़ बता दी गई तो गैब नहीं रही, और आपने अपने तौर पर नहीं, अल्लाह ताला ने आपको जिब्रील अमीन के जरिए से आगाह करता था बहुत सारी चीज़ों होने वाली चीज़ें, आइंदा होने वाली चीजें, पेशन गोई आपने जो की हैं, तो पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के कहने की वजह से किया है। बरकत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के जरिए से ईमान, इस्लाम, एहसान और क़यामत की अलामतों को दीन से ताबीर फरमाया, और इसी का नाम कामिल ईमान। मालूम हुआ कि ईमान बसीत नहीं है, बसीत एक मैंने बार बार आपके सामने जिक्र किया है, ऐसी अकाई को कहते हैं फलसफा और मंतिक के इस्तेलाह में जो नाकाबिले तकसीम है, तकसीम नहीं हो सकती, नाकाबिले तज्जिया है, उसको पार्टीशन नहीं कर सकती, उसकी तकसीम नहीं हो सकती। तो ईमान मुरक्कब है, बसीत नहीं है, उसमें कमी पेशी हो सकती है। ईमान, इस्लाम, एहसान, दीन
ये तमाम चीजें एक ही तमाम उमूर एक ही चीज के नाम मुख्तलिफ नाम हैं। तो ये जो फवायद हैं हिदायतुल कारी सही बुखारी इमाम बुखारी के सही बुखारी की शरह लिखी है वो मोहम्मद अब्दुस्सत्तार अल-हम्माद हफिज़हुल्लाह ने उस किताब से आपके सामने पेश किए गए। इसके अलावा मैंने आपको बताया था हदीस जिब्रील के दस के आगाज में सब और सकून फायदा एक किताब इस हदीस की शरह में लिखी गई है और डॉक्टर सैयद तौफीक ये उस्ताद कुर्सी हैं बहुत बड़े आलिम दीन हैं मौरितानिया के। उसके अलावा अब्दुल मोहसिन फजीलत शेख अब्दुल मोहसिन हमदुल अब्बाद हफ़िज़हुल्लाह वरहमतुल्लाह सहा व अलआफिया डॉक्टर अब्दुल रज़ाक बदर के वालिद मोहतरम हैं तो काफ़ी उम्र हो चुकी है तो उन्होंने भी इस पे इसकी शरह में किताब लिखी है। पैराग्राफ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को किताब तफसीर में जिक्र करके ये साबित करना चाहते हैं कि गैर की जो पांच उम्र हैं वो सिर्फ उसको कोई अल्लाह किसी को कोई नहीं जानता न किसी मुकर्रर फरिश्ते को उसका इल्म है न किसी नबी मुरसल को उसका इल्म है और उसका वक्त जो मुअय्यन है किताब ने क़यामत का जो वक्त मुतय्यन है न बताने में हिकमत ये है कि अगर बता दिया जाए कि क़यामत 2020 में आएगी 21 में आएगी 30 में आएगी 40 में आएगी तो फिर दुनिया के दारुल इम्तिहान होने का मकसद ही बहुत हो जाएगा भाई मालूम है उस वक्त तो उस वक्त तक आदमी अपनी तैयारी कर लेगा तौबा कर लेगा। ये दुनिया दारुल अमल है दारुल इब्तिला और दारुल इम्तिहान है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को जो बनाया है तो उस दारुल इम्तिहान बनाने का मकसद ही फौत हो जाएगा। क़यामत को अल्लाह ने राज में रखा है किसी नबी को भी नहीं किसी फरिश्ते को भी नहीं मुकर्रर तरीन फरिश्तों को भी नहीं हमारा तो आर्श जो अल्लाह के आर्श उठाने वाले फरिश्ते उनको भी इल्म नहीं इसराफील को भी उसका इल्म नहीं है वो भी मुंतजिर है कि अल्लाह का हुक्म होगा तो मैं सुर भोगूंगा। क़यामत की निशानियों के ताल्लुक से इतना याद रख लें अहले इल्म ने क़यामत की अलामतों की दो किस्में बयान की हैं अलामत सुग़रा अलामत कुबरा छोटी छोटी अलामतें और बड़ी बड़ी अलामतें। बड़ी जो अलामतें हैं वो तकरीबन 10 या बाज रिवायतों में 11 का भी जिक्र है। महदी जिनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा उनका ज़ुहूर काना दज्जाल का खुरूज ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर याजूज माजूज का ज़ुहूर मशरिक और मगरिब और जज़ीरतुल अरब में खुसूफ का वाक़िया हो जाना ज़मीन का फटना और लोगों का ज़मीन में धस जाना दाबतुल अर्ज़ एक बड़ा जानवर उसका ज़ुहूर होगा अदन से मुल्क यमन में एक शहर है अदन वहाँ से एक आग निकलेगी लोगों को मैदान मशर की तरफ जमा करेगी सूरज का मगरिब से तुलू होना काबतुल्लाह की तखरीब कारी क़यामत से पहले धुएं का निकलना कुरान के हरूफ का रातों और रात मुसलमानों के सीना और मसाहिब से उठा लिया जाना ये बड़ी बड़ी 11 अलामतें हैं। छोटी अलामतें तो बहुत सी हैं 157-158 के करीब उलमा ने अलामतों का जिक्र किया है। तो अहम चीज़ है कि क़यामत के करीब आवाम अन्नास में बदअकीदगी और अख़लाक़ी फसाद और ज़वाल आम हो जाएगा। अब लोग बच्चे अपने औलाद में वालिदैन की खुल्ला खुल्ला नाफरमानी करने लग जाएंगे कत्ल गारत आम हो जाएगी कातिल को पता नहीं होगा कि वो क्यों कत्ल कर रहे हैं मक्तूल को भी पता नहीं होगा उसको क्यों कत्ल किया गया ना हल कौम मिल्लत की ज़िम्मामे उमूर ना हलों को सौंपी जाएगी नालायकों को दी जाएगी नालायक लीडर बन के लोगों पर हुकूमत करेंगे अमानत ज़ाय कर दी जाएगी। सही बुखारी की एक रिवायत में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने पूछा कि क़यामत कब आएगी इधर तो ये आती अमानत हम तो फिर सा जब अमानत ज़ाय कर दी जाए तो क़यामत का ही इंतज़ार करो
अमानत के खत्म होने का मतलब ये है कि कयामत बहुत जल्द बहुत करीब आएगी। इल्म एक रिवायत में कि कम हो जाएगा और खाली आ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी। सही बुखारी में ये सारी बातें मौजूद हैं। और आपने सुना कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे फलक बोस इमारतें तामीर करके फख्र और मुबाहत करने लगेंगे कि मेरी 20 मंजिला इमारत है, तो दूसरा कहेगा मैंने 25 मंजिला खड़ी कर ली, दूसरा कहेगा मैंने 30 मंजिला खड़ी कर ली है, चौथा कहेगा 50 मंजिला मेरी इमारत आगे देखो। तो दुनिया में इस वक्त टावर बन रहे हैं, तो आप देखें पहले तो यूरोप और अमेरिका की बातें होती थी, फिर कली इस सिलसिले में आगे बढ़ के टावर बनाने लगे, तो सबसे बड़ा टावर तो इस वक्त जिद्दा में बन रहा है। तो ये जो टावर हैं ये भी कयामत की निशानियों में से ही तसव्वुर कर लीजिए। सूरी कारोबार और लेन देन आम हो जाएगा, बदकारी जिनाकारी मुंतशिर और आम हो जाएगी, और अचानक मौत ये भी बहुत ज्यादा फैल जाएगी, औरतों की कसरत और मर्दों की किल्लत हो जाएगी, झूठ का फैल जाना, झूठी गवाही का आम हो जाना, ये भी कयामत की निशानी में से। लोग रेशम के इस्तेमाल को जायज समझने लगेंगे, जिना शराब नोशी और आलात मौसीकी को जायज और मुबाह समझने लगेंगे, शराब को दूसरे नाम से रूह अफ़ज़ा मशरूब के नाम से पीने लगेंगे। नाम की तब्दीली से हकीकत नहीं बदल जाती। मसाजिद बनाने वाले और उनकी जैबाइश में फख्र करने लगेंगे, हमने इतने करोड़ की बनाई, तुमने इतने करोड़ बनाए, हमारी मस्जिद तो अरब की, अरबों में अरबों रुपये हमने खर्च किए हैं। आज खुद अपने गरीब तरीन मुल्क में आप जाके देखें, अल्लाह माफ करे, मदरसों के लिए तालीम के लिए इल्म की रोशनी नूर के लिए चंदा मांगो जो अजी आगे बढ़े। अगले साल आए, इस साल मस्जिद के लिए इंतजार करें, बैठे तशरीफ रखें, अभी देते हैं आपको। वहाँ करोड़ों के खर्च करके मस्जिदें बनाई जा रही हैं और मदरसे के लिए कोई फिक्रमंद नहीं। मालूम हुआ कि मदरसे बनेंगे तो इल्म का नूर फैलेगा, रोशनी फैलेगी, इल्म आम होगा, लोगों की जहालत दूर होगी। मस्जिदें बनाना यकीनन नेकी का काम, लेकिन मस्जिदों पर करोड़ों का सरमाया उतने सीधा सादा भी बन सकती है। इबादत गाह है, उसको सीधा सादा ही रहना चाहिए, फख्र मुबाहत नहीं के लिए करोड़ों का सरमाया सर्व करने की जरूरत नहीं है। क़यामत की निशानी बताई पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ज़ेबाइश पर, मस्जिदों की ज़ेबाइश पर। आप दुनिया भर में जाके देखें, सिर्फ यूट्यूब पे आप अजमल मस्जिद आलम लिखते हैं तो कैसी कैसी बाहर से ही ऐसा लगता है कि जन्नत का एक नमूना है, इतनी खूबसूरत। पानी में, समंदर के किनारे पानी में मस्जिदें बनाई गई हैं। तो कयामत की निशानियां हैं। कयामत के अलावा चार बातें और भी बताई गई हैं कि नफा देने वाली बारिश कब होगी, उसको गैस कहा गया कुरान में। उसकी बात ये बताई गई सूरह लुकमान की आयत में कि रब के मादब में क्या है, नर है या मादा, तंग दस्त होगा या खुशहाल, नेकबख्त होगा या बदबख्त, गोरा होगा या काला, सब बातें रब के मादब के मराहिल में शामिल हैं। तीसरी बात यह कि वो कल क्या कमाएगा, मादा तकसीब होगा, उसे तौबा की तौफीक नसीब होगी नहीं होगी, उसे कल तक जिंदा भी रहना है या नहीं, ये चौथी बात यह है कि वो कब और किस वक्त और कहाँ मरेगा। कयामत के अलावा ये चार बातें ऐसी हैं जिनसे हर इंसान को दिलचस्पी होती है, इसलिए खास तौर पर इनका जिक्र किया गया, वरना तरह के दीगर कई उम्र ऐसे हैं जो गैब से ताल्लुक रखते हैं और उन तक इंसान की रसाई नहीं हो सकती, वो भी मौजूद हैं। यूट्यूब पर हमारा इस ताल्लुक से एक 10 किताबों की तर्क की शरह के मौके पर फितनों के दौर में क्या और कैसा होगा इस उन्वान से मौजूद है तफसीर, जिसको जानना चाहते हैं तो सारी तफसीलात, आखिरी जमाने में किस किस्म के फितने वाक़े होंगे,
قیامت کی جو علامتیں ذکر کی گئی ہیں بہت ساری علامتیں 50 علامتوں کا اس ویڈیو میں ہم نے ذکر کیا ہے اس کو آپ سن سکتے ہیں بہرکیف بات چل رہی ہے حدیث جبریل کے فوائد کی تو حدیث جبریل کے وہ روایت جس کو ابو حاتم ابن حبان نے سلیمان التیمی سے کی ہے اس میں حج کی فرضیت کے علاوہ وَأَن تَعْتَمِرَ وَتَقْتَسِرَ مِنَ الْجَنَابَةِ کے الفاظ بھی ہیں یعنی تم عمرہ بھی کرو اور جنابت سے غسل بھی کرو یہ بھی یعنی فرائض میں شمار کیا گیا اس کو اور ایک اور روایت میں وَأَن تَقْتَسِرَ مِنَ الْجَنَابَةِ وَتُتِمَّ الْوُضُوءَ اتمام میں وضو کا بھی ذکر ہے تو علامہ ابن حجر حافظ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے فتح الباری صحیح بخاری کی بڑی عمدہ شرح لکھی ہے وہ کہتے ہیں کہ اس روایت میں ابن حبان کی اس روایت میں ان لوگوں کے لیے دلیل ہے جو کہتے ہیں کہ حج کی طرح عمرہ بھی زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے حج کی طرح عمرہ بھی زندگی میں ایک فرض ہے اور وضو بھی فرض ہے اور وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی اور وضو کو مکمل اتمام کہنے کامل طریقے سے صحیح طریقے سے وضو کرنا چاہیے اور تھوڑی سی بھی خشکی اعضاء عضو میں باقی نہیں رہنا چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام کو دیکھا کہ ان کی ایڑیاں تھوڑی سی خشک تھیں تو آپ نے کہا ویل للعقاب من النار پیروں کے پیچھے ایڑیوں کے حصے میں کچھ خشکی رہ گئی ہے وہ خشک رہ جائے تو یہ وضو نامکمل ہونے کی وجہ سے نماز نہیں ہوگی نماز صحیح نہیں ہوگی تو آدمی کہاں جائے گا جہنم میں جہنم کا عذاب ہوگا اس کو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ دین اسلام کا ایک ظاہری حصہ ہے جس کو ہم اسلام سے تعبیر کر سکتے ہیں یا ارکان اسلام آپ کہیں شہادتین کے علاوہ ارکان اسلام میں سارے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے حج ہے یہ ظاہری اعمال ہیں قولاً عملاً اللہ کے اوامر اور احکام بجا لانے ہیں اس کی اطاعت کرنے کو اسلام کہا جاتا ہے دین اسلام کا ایک باطنی حصہ بھی ہے جس کو ایمان سے تعبیر کیا جا سکتا ہے وہ اللہ کی ذات پر اللہ کی ذات اقدس اس کے لازوال وجود پر اس کی وحدانیت پر اس کی الوہیت اس کی ربوبیت اس کے اسماء و صفات پر پختہ یقین صحیح معنوں میں تصدیق اللہ کے فرشتوں پر ایمان اللہ کے رسولوں پر ایمان آسمانی کتابوں پر ایمان قیامت کے دن کے متعلق یقین تقدیر کے اچھے برے فیصلوں کو تسلیم کرنے کا نام ایمان احسان ایمان کا سب سے اعلیٰ ترین مقام ایاک نعبد و ایاک نستعین روزانہ ہم سورۃ فاتحہ میں ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں تو یہ احسان جو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی سب سے بلند ترین منزل اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اللہ کی مدد کے بغیر ہم عبادت کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے نماز ہم نہیں پڑھ سکتے روزہ ہم نہیں رکھ سکتے جب تک اللہ کی مدد ہمارے شامل حال نہ ہو اس کی رحمت ہمارے شامل حال نہ ہو تو ایاک نعبد و ایاک نستعین اس آیت پر علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے 8 جلدوں میں ایک نسخہ 8 جلدوں میں ہے مدارج السالکین کے نام سے اس ایک آیت کی 8 جلدوں میں شرح کی تو کتنا ان کا علم رہا ہوگا کیسا اللہ نے ان کی سینہ کھولا ہوگا تو بہرحال میرے بھائیو حدیث جبریل کے بڑے فوائد ہیں ہدایت القارئ میں کتاب الایمان میں 10 فوائد بیان کیے گئے ہیں اور کتاب التفسیر میں 3-4 فوائد ذکر کیے گئے ہیں 14-15 فوائد بھی یہی ہوئے اور اس حدیث صحیح مسلم کے جو فوائد ہیں اس میں جو 10-15 فوائد صحیح مسلم کے اشارے نے ذکر کیے ہیں بڑے عمدہ اور اس کے علاوہ مستقل جو کتابیں لکھی گئی ہیں اس حدیث کی شرح میں ان تمام سنن ابو داؤد کے اشارے اور سنن ابن ماجہ کے اشارے سنن نسائی کے اشارے ان تمام فوائد کو ذکر کریں گے تو 100-150 فوائد ہو جائیں گے اتنے سارے فوائد کے ذکر کرنے کے لیے ہمارے پاس
वक्त नहीं है और अल्लाह की तौफीक से जिंदगी नहीं हो पाती, तो चंद और दस इससे हदीस का हमने के ताल्लुक से रिकॉर्ड करने के बाद फिर हम दूसरे अहादीस की तरफ तवज्जो करेंगे। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को सही तरीके से समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि नबीना मुहम्मद व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।